तो गाइस हमने ये वाला जो हिस्सा था इसका यहाँ से निकाल लिया, यहाँ से था प्रॉपर, तो इसको हमने निकाल लिया पूरे का पूरे को। इसमें जो गियर सेट था मैंने बताया था वो यहाँ से निकला, ये हमारे पास है। हमने इसको निकाल के साइड में रख दिया, इधर साइड में रख दिया। और अब इसको हम चेंज करेंगे। ये हमने नया मंगवाया ये वाला गियर सेट। इसकी दिक्कत इस वजह से वो आवाज़ जो है साउंड कर रहा था प्रिंटर, तो इसको हम अभी इसमें डालेंगे और उसके बाद चेक कराएंगे आप कोई प्रॉब्लम फिक्स हुई है या नहीं। तो आप इस वीडियो में बने रहे और साथ के साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको ये इसमें जो है प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाए और आपको कोई दिक्कत ना हो। तो गाइस अभी हमने प्रिंटर को पूरा फिटिंग कर दिया, इसका इंस्टॉलेशन प्रॉपर स्कैनर वगैरह लगा के फिट कर दिया गरारी ने। तो ये मैंने कमांड डाली, देखिए आवाज़ इसकी बिल्कुल बंद हो चुकी है और ये यहाँ पे प्रिंट आउट भी निकल चुका है। और इसका प्रिंट की क्वालिटी देखिए क्या ज़बरदस्त क्वालिटी है ये प्रिंट की। ये देखिए एक एक अक्षर